छोटा डॉगी काफी फ्रेंडली है। हम 6:20 को पहुंचने वाले थे मडगांव स्टेशन, पर अभी 7:01 को पहुंचे हैं। आप देख सकते हो मेरे पीछे ये मडगांव का बोर्ड लिखा हुआ है यहाँ पे, और ये हमारी ट्रेन अभी भी यहाँ पर है। हमारी ट्रेन प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे आई है। तो आपको थोड़ा सा मडगांव स्टेशन दिखा दूं मैं। ये है मडगांव का स्टेशन। मैंने जैसे बताया ये प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे हमारी ट्रेन रुकी थी। अगर आपको दूसरे प्लेटफॉर्म पे जाना है, जैसे कि सेकंड, एक मिनट दिखा लेती हूँ आपको, सो सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ, तो उसके लिए आपको यहाँ से जाना पड़ेगा। तो ये सारे प्लेटफॉर्म्स पे जाने के लिए या तो आप इन सीढ़ियों की सहायता से जा सकते हो, या तो आप एस्केलेटर से जा सकते हो। इस तरफ एस्केलेटर है। तो यहाँ स्टेशन पर ही आप कपड़ों की शॉपिंग कर सकते हो। कितने के हैं? 300 और वो 250। कितने का आएगा? 400 का है। ओके, तो
मड़गांव का ये प्लेटफॉर्म काफ़ी नीट और क्लीन आप देख सकते हो, जगह जगह पर यहाँ पे डस्टबिन्स दिए गए हैं और काफ़ी वेल मेंटेन दिख रहा है मुझे। तो ये है मेन एंट्रेंस। तो यहाँ पे है एग्जीक्यूटिव लाउंज और जैसे कि मैंने बताया ये है मेन एंट्रेंस मड़गांव स्टेशन का। तो ये एग्जीक्यूटिव लाउंज का एंट्रेंस है। तो ये मड़गांव रेलवे स्टेशन पे एग्जीक्यूटिव लाउंज है। आप अपने बैग्स वहां पे रख सकते हैं। So I've just entered the executive lounge here at Madgaon railway station. All right, so I have with me out here Kamlaksh Nair. Okay, and you would be the owner? Yes. Okay, great. So could you tell me something more about this executive lounge and this facility, who all can avail this facility? This is a newly opened executive lounge. Okay. Done by Konkan Railways. Okay. And since this is a touristic destination, Goa being a touristic and Madgaon being the main railway station, right? We have come up with something that, you know, which is very much need of the hour. Right. Whenever we go in the you know, the railway station, we always be conscious about the cleanliness, the comfort. Correct. And keeping in all view of these things, the Konkan Railway decided to have something for everyone. So this lounge is open for all passengers, okay. All classes. Okay. It is a paid lounge. Okay. We have different sitting categories here. Okay. Of course, there are like workstations, like any people who wants to come here and they can work here. Okay. We have a separate relax zone wherein like people can relax with the like you know automated machines are there for the body massage. We have foot massages. We have a cafe 24 hours. Okay. Good hygienic and we have some of the premium beverages that we provide here. Right. We have the like you know the gift options like souvenir shop. Okay. Wherein, like people can take beautiful memories from Goa. Right. Along with that, we have a live train information. When the people sitting here at one place can see which platform their train comes and they can. Okay. Through this. Okay. Yes, through this. Then we have an entertainment के लिए हमारे पास अभी TV options is available. We have a charging point. Okay. And we have a sleeping pods wherein some of the people who needs to take a small nap we can allow.
ओके नाउ कैन यू टेल मी लाइक व्हाट आर द चार्जेस क्या चार्जेस हैं कि और 50 रुपीस फॉर 2 आवर्स दैट्स फॉर द सिटिंग एंड देयर आर मोर एड ऑन पैकेजेस दे कैन टेक लाइक वी हैव अ शावर रेडी गेट रेडी एंड गो शावर पैकेज व्हेन वी गिव देम अ शैम्पू टॉवल मॉइस्चराइजर एंड ओके एंड दिस इज फॉर एनी ऑफ द पैसेंजर एनी क्लास आई थिंक ओके फॉर ऑल पैसेंजर्स दिस टू गिव द बेस्ट कंफर्टेबल यू नो कंफर्टेबल स्टे हियर राइट ऑफ कोर्स द पीपल आर लाइकिंग इट एंड देयर आर रिपीटेड कस्टमर्स लाइक पैसेंजर्स हु कम्स हियर ओके सो द चार्जेस वुड वेरी सो यू सेड 50 पर पर्सन बट देन देयर आर अदर फैसिलिटीज यू मेंशनड आउट देयर व्हाट अबाउट चेयर्स आर फॉर 50 रुपीस एंड ऑरेंज वन्स Okay, so this is orange one, 50, and that one is for 100. Okay, so what is this? This is an automated full body massage chair. Okay. The person can sit here, like it's a paid service. Okay. And how much, relaxed. What is the charge, iske charges kya hain? This is 300 rupees for 15 minutes. You 15 get, minutes. Your entire body get massaged. Okay. And you feel relaxed after this. Okay. Then we have those chairs wherein foot massage are also available with them. Okay. Ye foot massage ke liye hai. Aur iske kya charges hai? Iska 100 rupees charges hai. कितना टाइम के लिए फॉर एन आवर 10 मिनट्स कॉम्प्लीमेंट्री फुट मसाज कर ओके और ये कौन से सीट्स हैं दिस आर द प्रीमियम सोफा सिंगल सीटर्स ओके एंड हाउ मच व्हाट अबाउट व्हाट आर द चार्जेस फॉर दीस 100 रुपीस एंड यू सेड दैट्स अ वर्क स्टेशन यस ओके पीपल कैन कम हियर दे कैन डू वी गिव एक्सेस विद द इंटरनेट वी विल सर्व देम अ कॉफी Okay. And they can also have some printouts and all done here. Okay, okay, fine. And this is the cafeteria, is the as in the cafe. And all whatever luggage they are all carrying, they can just keep it out here. There's a wheelchair also. Yes. Okay. Then we have a complimentary shoe polish massage. What is this? Free shoe polish. Okay. So this is for all passengers? Okay, nice. So you people can get this facility also, which is free of cost. Now this is the VIP room. Okay. So separate enclosure VIP room. Okay. A small family of 4 persons can come and sit here. Okay. And this has a private television. Okay. We give Netflix access and all is available here. Okay. We have some complimentary tea coffees. Okay. And this is charged at 600 rupees per hour. That's 600 per hour person. For 4 people. We have an exit door here. They can directly board a train from here. Okay, that's nice. So it's like you know they can have a quality time and spend here. Okay. And they can enjoy the coffees. Okay. So this is for small that we have made the arrangements. Okay, that's nice. Okay. That's safe. Okay. This side. This is the ladies' washroom. कुछ इस तरह का वॉशरूम है आई एम सॉरी मैं जेंट्स वॉशरूम के लिए नहीं हूं नो नो प्रॉब्लम दैट्स फाइन दैट्स फाइन तो आप स्टेशन से जैसे ही बाहर आते हो राइट साइड में आपको टैक्सी काउंटर दिख जाएगा एक मिनट में जूम कर लेती हूँ ये है टैक्सी काउंटर और ये प्री पेड टैक्सी काउंटर है
बंद है प्रीपेड टैक्सी काउंटर है ना ये, तो क्या करना पड़ता है बुकिंग के लिए? आप लोग इनवॉइस वगैरह देते हो, बिल देते हो आप लोग? कौन सी भी जगह में गोवा के लिए आप यहाँ से बुक कर सकते हैं, राइट? कलंगुट के लिए कितना चार्ज है? नॉन एसी 1700 और एसी? एसी का 2000 है। तो आपको पूरा पेमेंट यहाँ पे करने के बाद आप टैक्सी प्रोवाइड करते हो? ओके। अच्छा ओके, पेमेंट बाद में भी अच्छा, मतलब एंड डेस्टिनेशन पे भी पे कर सकते हो? तो यहाँ पे आप सिर्फ बिल बना के देंगे? अच्छा ओके, अच्छा ओके। और ये टाइमिंग्स क्या है काउंटर का पूरा? 24 hours 24 11 से कितने बजे तक? मॉर्निंग 5 तक। नाइट चार्जेस लगते हैं कितने और लगते हैं वो कितना रहता है? 35% है, लेकिन हम 35% नहीं लगाते, कितना होता है इतना कम लगाते। 35% ऑफ द फेयर चार्ज, मेन डे चार्ज का जो फेयर होता है, हाँ उस पे 35%। अच्छा, नाइट चार्ज लगता है। ओके, थैंक यू। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, ये है मडगांव का रेलवे स्टेशन। मेन एंट्रेंस यहाँ से है और इस तरफ राइट साइड में आपको बताया कि ये है प्रीपेड टैक्सी काउंटर, और लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे तो वो है कोंकण रेलवे पुलिस स्टेशन मडगांव का। मैं ज़रा जूम करके आपको दिखा देती हूँ, ये है कोंकण रेलवे पुलिस स्टेशन। So this is recognized by government of Goa and approved by RTO. यहाँ पे नॉर्थ गोवा में अगर आप साइट सीइंग करना चाहते हो तो वो भी आपके लिए ऑप्शंस अवेलेबल है, कलंगुट बीच, बागा बीच, अंजुना, वैगेटोर, और साउथ गोवा साइट सीइंग के ऑप्शंस भी अवेलेबल है, कोलवा, बिगकोट म्यूजियम एक्सेट्रा, और ये नीचे स्पेशल टूर साइट सीइंग भी अवेलेबल है। तो आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हो और सारी डिटेल्स और इन्फॉर्मेशन नोट कर सकते हो। तो ये आप देख सकते हो कि ये प्रीपेड टैक्सी काउंटर का ये सारे रेट्स किलोमीटर्स के हिसाब से दिए हुए हैं। तो आप वीडियो को पॉज करके आराम से सारी डिटेल्स चेकआउट कर सकते हो। और यहाँ पे ये मैप दिया है, मडगांव स्टेशन का एक पूरा व्यू दिखा देती हूँ आपको। काफी नीट और क्लीन और वेल मेंटेन्ड रेलवे स्टेशन लगा है मुझे ये। काफ़ी क्लीन है, कहीं पे भी आपको गंदगी कचरा कुछ भी नहीं दिखेगा। हेलो, आपका नाम? बाबा जान नादाब। ओके, तो यहाँ पे प्रीपेड टैक्सी, ये एक प्रीपेड टैक्सी स्टैंड है की। ओके, तो जिस किसी को बुक करना है वो यहाँ पे आके 24/7 बुकिंग कर सकते हैं। ओके,
और साइट सीइंग के ऑप्शंस भी अवेलेबल है। जो बोर्ड माना साइट सीइंग वही है, फुल साइट सीइंग। तो इनकी तरफ से ही बुकिंग होता है, मतलब वो रिकग्नाइज्ड बाय गवर्नमेंट ऑफ गोवा है। अच्छा, तो क्या करना पड़ता है, प्री बुक करना पड़ता है अगर कोई पैकेज बुक करना है तो नॉर्थ गोवा? बुक करना है नॉर्थ गोवा, साउथ गोवा आपको ऑप्शन भी है, स्पेशल आपको घूमना भी है। हाँ, हम लोग नीचे से भी वहाँ पे लिखा हुआ है, तो उस पर भी आप डायरेक्टली आपको चॉइस बेस में ओके जो भी आपको अवेलेबल है। तो जो भी पैकेज अगर किसी को सोचो कि नॉर्थ गोवा का पैकेज लेना है तो वो प्रीपेड पैकेज है, मतलब आपको पूरा पेमेंट करना पड़ता है या 50% पेमेंट करना पड़ता है? जैसे अभी कस्टमर पूरा करते तो पूरा कर सकते हैं, अगर हाफ पेमेंट करता हाफ पेमेंट कर देते हैं, घूम के आगे करना तो घूम के आगे कर सकते हैं। ओके, अगर उसका ड्रॉप यहाँ पे रहेगा तो यहाँ पे ड्रॉप रहेगा, होटल पे ड्रॉप तो होटल पे ड्रॉप रहेगा। ओके, और दूसरे कौन से फैसिलिटीज अवेलेबल है, मतलब ये तो एक प्रीपेड टैक्सी के हो गए, टू व्हीलर का? कोई हमसे भी यहाँ से बोला कि हम घर से पिकअप करें या होटल से पिकअप, एक्चुअली हम होटल से पिकअप नहीं करते, जो भी घर से पिकअप है जो फोन करे काउंटर पे तो हम लोग घर से पिकअप करके स्टेशन पर। होटल से पिकअप नहीं करते हो? लेकिन अच्छा, होटल में अलाउड नहीं रहता है। और टू व्हीलर का फैसिलिटी भी है यहाँ पे? टू व्हीलर फैसिलिटी यहाँ पे? अच्छा, सिर्फ फोर व्हीलर्स का ही है? सिर्फ जो आउटसाइड में चलता है रेंट कैब रेंट बाइक, वो लोग अभी एक्चुअली इनके लिए ऑफिस चाहिए। हाँ, तो ये लोग क्या करते हैं ऑफिस छोड़ के स्टेशन में बिजनेस कर रहे हैं। हाँ, यानी कि ब्लैक ये है उनका धंधा वाला है। ओके, जैसे कि अभी पायलट है, ऑटो रिक्शा वाले, ये लोग अपना धंधा छोड़ के ना दूसरा धंधा चालू कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे रेंट कैब रेंट बाइक का बिजनेस कर। अच्छा, हम बहुत लोगों को बोला यहाँ पे कंप्लेंट तक दिए बट कोई एक्शन लेता नहीं यहाँ पे। आप जाएंगे आप जो ऐसे ही निकलेंगे तो कोई भी बोलेगा आपको रेंट बाइक चाहिए टैक्सी चाहिए आपको? हाँ, ओके, ठीक, थैंक यू। और ये मडगांव के मेन एंट्रेंस पे ही यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको टिकट काउंटर मिल जाएगा। मैं थोड़ा सा जूम करके आपको वीडियो दिखा देती हूँ। ये है टिकट काउंटर मडगांव स्टेशन का, यहाँ से आप अपनी टिकट बुक करा सकते हो। आने के लिए